السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى في موضع آخر كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سورة آل عمران آية نمبر 185 برادران اسلام مجلس میں تشریف فرما معزز علماء کرام دینی اور ملی بھائیوں بزرگوں نوجوان ساتھیوں عزیز بچوں پردہ نشین خواتین اسلامی ماؤں اور بہنوں مرنے کے بعد کیا ہوگا اس عنوان کے تحت آج کی اس نہایت ہی اہم مجلس کے اندر مسجد محتسب کے ماہانہ پروگراموں کا یہ موضوع جو اس ماہ فروری کے اندر رکھا گیا ہے ایک عظیم الشان موضوع ہے اگر دل کی گہرائیوں میں جھانک کر موضوع کی حقیقت پر غور کریں یہ سارے لوگوں کا موضوع ہے کوئی بھی انسان ایسا نہیں جسے مرنے کے بعد کے بارے میں نہ سوچنا ہے نہ غور کرنا ہے بلکہ ہر شخص اس کا مخاطب ہے ہمیں یہ درس بھی بخوبی یاد ہوگا کہ ایمان کے اہم ارکان میں سے ایک عظیم الشان رکن آخرت کے دن پر ایمان رکھنا ہے یعنی مرنے کے بعد دنیا کی زندگی ختم ہو جانے کے بعد ایک اور زندگی ہمیں ملنے والی ہے اور وہ ہے آخرت کی زندگی مسلمان کا اس پر عقیدہ ہے اس کی ایمان کے حصوں میں سے ایک عظیم الشان حصہ ہے
جگہ جگہ کتاب و سنت کے اندر اللہ رب العالمین اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو کام، عظیم الشان واجبات کی یاد دہانی سے پہلے انہیں اللہ پر ایمان اور آخرت کے دن پر ایمان کا حوالہ بھی جگہ جگہ دیا ہے، کیونکہ یہ تصور ہی کہ ہمیں یہ دنیا چھوڑنی ہے، انسان جب ان تصوراتی دنیا کے اندر چند منٹوں کے لیے اپنے آپ کو لے جاتا ہے تو سر سے پیر تک کانپ اٹھتا ہے۔ کل ہم بچے تھے، پھر اللہ رب العالمین نے ہمیں جوانی کی عمر عطا فرمائی، اور اس کے بعد رفتہ رفتہ بڑھاپے کی طرف ڈھلنا شروع ہو گئے، اور بڑھاپا یہ انسانی زندگی کا آخری مرحلہ ہے۔ اس کے بعد کیا ہوگا سارے لوگ بخوبی جانتے ہیں، جس مٹی سے آئے تھے اسی مٹی کے اندر جانا ہے۔ یہی احساس ہے جس نے مسلمانوں کو پختہ بنایا، ایمان والا بنایا، مضبوط دل گردے کا انسان بنایا، بہتر اور اچھے کام کا حامی بنایا، اور دنیا کے اندر خیر کے جذبے کو لے کر کے دنیا میں رہنے والے سارے انسانوں کے لیے بھلائی سوچنا، اچھے کاموں کی نشر و اشاعت کرنا، اور دوسرے لوگوں کے کام زیادہ سے زیادہ آنا، یہ مسلمانوں نے اپنا وتیرہ بنا لیا، کیونکہ انہوں نے نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی سے یہ عقیدہ بھی لیا اور یہ عمل بھی لیا، یہ طریقہ بھی لیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اسوہ بھی لیا، کہ پھر چند دنوں کی یہ جو زندگی ہے یہ ہماری زندگی فانی زندگی ہے، یہ ہماری زندگی بقا کی نہیں ہے، فنا کی ہے۔ آج یہاں ہیں، کل ہم کہاں ہوں گے اس کا کسی بھی شخص کو کوئی علم نہیں ہے، کوئی معرفت نہیں ہے، اور یہی وہ چیز ہے جو صحیح معنی میں اسے اس کے بھولے ہوئے سبق کو یاد دلاتی ہے، اس کے رب کے ساتھ جڑے رہنے، ہمیشہ اس کی عبادت اور بندگی کے ارادے سے کاموں کو انجام دینے کا گر سکھایا۔ اسی حوصلے کے ساتھ مسلمان جیتا ہے، اپنے سارے کاموں کو انجام دیتا ہے، کاموں کے اندر اتقان اور احسان پیدا کرتا ہے، دوسروں کو دھوکہ دینے، دوسروں کے اوپر ظلم اور زیادتی کرنے اور دوسروں کا نقصان کرنے، ان کی غیبت جوئی کرنے اور ان کو طرح طرح سے ستانے کے بارے میں نہیں سوچتا۔ سوچتے وہ ہیں جن کا ایمان کمزور پڑ جاتا ہے، آخرت کے دن کو بھول جاتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اکثروا ذکر ہاذم لذات الموت، زیادہ سے زیادہ یاد کرو، لذتوں کو ختم کرنے والی، لذتوں کو کاٹ دینے والی وہ حقیقت جسے موت کا نام لوگوں نے دیا ہے، اللہ نے دیا ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا ہے، اور زور القبور، زور القبور فإنها تذکر الآخرة، قبروں کی زیارت کرتے رہو، جاتے رہو، وہ اصل منزل ہے اسے بھولو نہیں، وہی اصل ٹھکانہ ہے اسے پسے پردہ نہ ڈالو، فإنها تذکر الآخرة، وہ تمہارے اصل ٹھکانے کو یاد دلاتی رہے گی۔ انسان کے اندر غرور، کبر، ظلم اور زیادتی، غیظ و غضب اور بہیمیت جیسا حیوانی شہوات، یہ سب کچھ طغیانیت کی سرحدیں اس وقت پار کرنے لگتا ہے جب اس کا احساس مرنے کے بعد کی زندگی کے حوالے سے کمزور پڑتا ہے، وہ ان آیات کو سامنے نہیں رکھتا۔ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ،
وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، ذرہ برابر بھی اس نے خیر کیا تو شر کیا تو سامنے آنے والا ہے، اور تمہارا رب اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ آج اگر ہم نے کسی کی برائی کی ہے اس کے پیٹھ کے پیچھے، جسے غیبت کا نام دیا جاتا ہے کتاب و سنت کی روشنی میں، وہ یہ نہ سمجھے کہ ہمارے بھائی نے نہیں سنا، اپنے بھائی کو تکلیف ہم نے پہنچایا لیکن ہم نے اس کو بھلا دیا، وہ یہ نہ سوچے کہ وہ ساری چیز کہیں سنی ختم ہو گئی، رب کے ریکارڈ کے اندر محفوظ ہو گئی، اس طور پر محفوظ کر دی گئی۔ ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، یہ کیسا رجسٹر ہے جس نے چھوٹی بڑی ساری چیزوں کو اپنے اندر حفظ کر لیا ہے، ریکارڈ کر لیا ہے، کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو اس کے اندر ذکر نہ کی گئی ہو، ساری کی ساری چیزیں اس رجسٹر کے اندر ریکارڈ کر لی گئی ہیں۔ اللہ رب العالمین کا نظام ہی کچھ ایسا ہے، انسان بھول جائے، وما کان ربک نسیا، اللہ رب العالمین نہیں بھولتا، رب ذوالجلال وہ اعلیٰ درجے کے کمال کی خوبیاں اور صفات جس میں نقص نہیں، عیب نہیں، کمی نہیں، ان سارے اوصاف سے ہمارا رب متصف ہے، اس کے سارے کاموں کے اندر، اس کے سارے اوامر کے اندر، اس کے سارے احکامات کے اندر عدل ہی عدل ہے، انصاف ہی انصاف ہے، کہیں بھی کوئی چیز خلل نام کی چیز نہیں ہے اللہ رب العالمین کی، نہ تو کاریگری کے اندر اور نہ ہی اس کی شریعت کے اندر، دونوں میں کہیں بھی خلل نام کی چیز کوئی بھی انسان نہیں پا سکتا۔ سورہ ملک پڑھیں، اللہ رب العالمین نے اس کا تذکرہ کتنے بلیغ انداز سے لوگوں کے سامنے کیا ہے، اس بات کو بھی ذہن نشین یہ موضوع ہمارا کر رہا ہے، لوگوں کے ذہنوں کو اس طرف موڑ رہا ہے کہ موت نے اگر اپنی آنکھ دکھائی، موت اگر ہماری نگاہوں کے سامنے آ گئی تو یاد رکھو اس وقت کی ہماری ساری تمنائیں، جو کچھ بھی ہم تمنا کر سکتے ہیں، ساری تمنائیں آتی رہیں گی لیکن وہ خواب و خیال سے زیادہ اس کی حیثیت نہیں ہوگی۔ لم تکن لا ينفع نفسا ایمانها لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا، اگر اس وقت کے آنے سے پہلے تک ہم نے توبہ نہیں کیا تھا اور اب ہمیں توبہ کی یاد آئی ہے، ہم نے توبہ کی ٹھان لی ہے، قبول نہیں ہوگا۔ بہت ساری نیکیاں یاد آنے لگی ہیں اور مال و دولت کا انبار ہے جو ہماری نگاہوں کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا، ہم چاہتے ہیں کہ فلاں غریب کو، فلاں مسکین کو، فلاں جگہ کو ان مال و دولت کے حصے تقسیم کر دیے جائیں، لیکن اللہ رب العالمین کے ہاں اس کا کوئی ویلو نہیں۔ اس وقت اور اس لمحے کے آنے سے پہلے تک اگر کوئی خیر ہم نے نہیں کیا اور اس وقت کی ہماری تمنا رہی، تو اللہ رب العالمین کے ہاں اس کام کی کوئی قدر نہیں، کوئی ویلو نہیں۔ یہ حقیقت سارے مسلمانوں کے سامنے آنی چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سارے مسلمانوں سے اسی لیے کہا، صلی صلاۃ مودع، صلی صلاۃ مودع، نماز کیسی پڑھیں؟ ایسی نماز کی یہ آخری ہماری نماز ہے، مودع، رخصت ہم ہو رہے ہیں، ہم جا رہے ہیں، نماز کے لیے ہم کھڑے ہوئے ہیں، نہیں معلوم اس کے بعد دوسری نماز کے آنے تک ہم اس دنیا کے اندر حیات سے رہیں گے یا یہ ہماری آخری نماز، نہیں معلوم۔ صلی صلاۃ مودع، اس قدر سنوار کر پڑھو، اس قدر جی لگا کر کے پڑھو، ایسا مچل کر کے رب کے سامنے پیش آ جاؤ کہ ہماری ساری مرادیں رب کے سامنے رکھ دی جائیں۔ اذا قام احدکم یصلی فانما یناجی ربہ،
जब भी कोई इंसान अपने रब के हुजूर खड़ा होता है नमाज के लिए, अपने रब से महवे गुफ्तगु होता है, सरगोशी करता है, बातचीत करता है। प्यारा सा लम्हा अल्लाह ने जो दिया हुआ है, कितनी देर तक ये जारी रहेगी हमें नहीं मालूम, इसके बाद फिर क्या होने वाला है। इस हकीकत को सारे के सारे मुसलमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें यह तसव्वुर दिया कि इन तसव्वुरात के साथ में नेकियों के कामों को अंजाम देते रहें कि ये हमारी आखिरी नेकी हो सकती है, शायद इसके बाद हमें किसी और नेकी के करने का मौका न मिल सके। एक आखिरी नसीहत रब्बे जुलजलाल की तरफ से, या अय्युहल्लज़ीन आमनुत्तकुल्लाह हक्क़ तुकातिही वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। गौर करने की चीज़, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नसीहत फरमाई, या अय्युहल्लज़ीन आमनुत्तकुल्लाह हक्क़ तुकातिही, ए ईमान वालो अल्लाह से तकवा, जैसा कि उसका हक है उस हक को पूरे तौर पर अदा करते हुए इख्तियार करो। सही माने में अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक क्या है पहचान कर, जान कर, सीख कर, समझ कर उसे इख्तियार करो। आगे फरमाया वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, दुनिया से रुखसत होते होते इस्लाम को मजबूती के साथ थामे रहना, ना मरना मगर इस्लाम की हालत में। कौन भाई है जो ये जमानत दे कि हम इस्लाम ही की हालत में दुनिया से जाना चाहते हैं, कौन सा भाई है? और कौन है जो नहीं चाहता कि अल्लाह हमारा खात्मा ईमान बिल खैर करे, खात्मा बिल खैर करे, ईमान पर खात्मा करे, इस्लाम पर खात्मा करे, नेकियों पर खात्मा करे, अच्छाइयों पर खात्मा करे, खात्मा हमारा अच्छा और बेहतर हो, किसकी तमन्ना नहीं है? लेकिन ये तमन्नाओं की दुनिया नहीं है, ये ख्यालों की दुनिया नहीं है। इंसान की वफात और इंसान के आखिरी लम्हात उसी पर जाकर मुंतही होते हैं, ख़त्म होते हैं जिस पर उसकी ज़िंदगी होती है, जिस पर कि उसने अपनी ज़िंदगी गुजारी है, अच्छाइयों की ज़िंदगी खात्मा बिलखैर, बुराइयों की ज़िंदगी खात्मा बिशर। क्या हम चाहते हैं? हमें नहीं मालूम ये मौत कब आ रहा है कि ताकि हम इस्लाम की तालीमात को मजबूती से उस वक्त थाम लें, बता करके, ऐलान करके, खबर दे करके या वार्निंग दे करके ये मौत हमारे पास नहीं आएगी। आएगी रब के हुक्म को लेकर के, जब भी रब्बे जुलजलाल का हुक्म हुआ वो हमारे बीच आ धमकेगी। मजलिस में बैठे हैं, अहम मीटिंग हो रही है, किसी जगह का सफर कर रहे हैं, बीवी बच्चों के लिए कुछ करने जा रहे हैं, अच्छे काम में या बुरे काम में, अपने वक्त पर वो आएगी और अपना काम करके रुखसत होगी। हमारी जो ज़रूरत है कि उस वक्त हम खैर पर कायम रहें, खैर पर हमारा खात्मा हो। इसकी शक्ल क्या होगी? इसकी शक्ल यही है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की दी हुई तालीमात को अपनी ज़िंदगी के पल पल के अंदर नाफिज करें। इबादात में अल्लाह का हुक्म, मुआमलात के अंदर रब्बे जुलजलाल का हुक्म सबसे पहले, अखलाक और किरदार के मैदान में अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म, जहाँ भी देखें, ज़िंदगी के जिस गोशे में भी देखें, अल्लाह के हुक्म को तलाश करता हुआ फिर रहा है। याकूब अलैहिस्सलाम को बहुत फिक्र थी और उन्होंने इसी फिक्र की वजह से सवाल भी किया, बेटो मेरे बाद तुम किसकी पूजा करोगे, किसकी इबादत करोगे? बड़ी फिक्र थी। क्या जवाब दिया बच्चों ने? वइज़ हज़र याकूब अलमौत क़ाल लिबनीही मा तअबुदून मिन बादी क़ालू नअबुदु इलाहका व इलाह आबाइक इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ इलाहा ويعقوب إله واحد ونحن له مسلمون। साफ लफ्जों में उन्होंने कहा हम तो तौहीद पर अपने आप को कायम रखते हुए रब्बे जुलजलाल की अकेले एक रब की इबादत और बंदगी करेंगे। ऐसी तालीम दिया, ऐसी तरबियत दिया बच्चों की कि बच्चों ने उनका मकसूद समझा और अपने आप को उस रास्ते पर ला खड़ा किया, क्योंकि वो जानते हैं कि जिंदगी का
ये पटरी जिस लाइन पर चलेगी, जिस रास्ते पर चलेगी, खात्मा भी उसी पर होगा। शर की चीज़ों को करते हुए कभी ऐसा नहीं होगा कि इंसान आखिर वक्त में अपने आप को खैर के साथ में जोड़ ले। दोस्तों और भाइयों, इस मुनासिबत से अगर अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मशहूर हदीस अपने सामने रखें तो शायद ये हकीकत और भी ज़्यादा खुल करके हमारे सामने आ जाए कि बंदा बराबर खैर के काम पर लगा हुआ है, यहाँ तक कि उसके और मौत के दरमियान एक हाथ का, बाज़ रिवायात में एक बालिश्त का फ़र्क रह गया। फ़यामलु बिअमली अहलिन्नार फ़यदखुलुहा, उस मुख्तसर सी वक्त जो बची उसके और मौत के बीच में काया पलट हो गई और जहन्नम में जाने वाले काम को उसने अपनी ज़िंदगी के अंदर दाखिल कर लिया, उसी को इख्तियार करते करते और वो जहन्नम में चला गया। और इसी के अपोजिट वाला वाकया भी उन्होंने ज़िक्र किया। क्या मालूम हुआ, क्या हम नेकियां कर कर के भी हमारा खात्मा बुरा हो सकता? नहीं। दूसरी रिवायत में इसकी वजाहत है, फीमा यब्दू लिन्नास, लोगों को लग रहा था कि ये नेकियां कर रहा है, अल्लाह की निगाह में वो नेकियां नहीं थी। हमें लगता है, हमारा जहन कहता है, हमारी सोच कहती है, हमारा समाज कहता है सज्जन इंसान है, अच्छे और भले काम करता है, शरीयत के मेयार पर ज़ीरो है, ऐसे काम का कोई वैल्यू नहीं। न तो शिरकियात का कोई दर्जा है अल्लाह के यहाँ, न ही बिदात का, न ही कबीरा और सगीरा गुनाहों का। नेकियों की शक्ल में आप इन कामों को अंजाम दें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ कोई वैल्यू इन कामों की नहीं होगी। यही हुआ फीमा यब्दू लिन्नास, लोगों को दिखा करके, दुनियावी मकासद को सामने रख करके इन लोगों ने ऐसा काम किया, तो यकीनन वही कुछ हुआ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर ज़िक्र किया कि ज़ाहिरी तौर पर वो लोगों की निगाह में अच्छा तो लग रहा था लेकिन था नहीं वो अच्छा, बल्कि उसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें दाखिल थीं जिसने उनके आमाल को अकारत और बर्बाद कर दिया। मौत के वक्त में बिल्कुल आखिरी लम्हात हो, ऐसे वक्त में अगर इंसान अपने रब के साथ हुस्ने ज़न में मुबतला हो तो उसका खात्मा खैर पे होता है। उसके लिए बिशारतें, अपने रब के साथ हुस्ने ज़न, अच्छा गुमान, अपने रब से मिलने की तमन्ना, चाहत, उसके दिलों के अंदर अगड़ाइयाँ लेने लगें उन औकात के अंदर जो कि आखिरी है, नज़ा का वक्त है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी वफात से तीन दिन पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यमूतन अहदुकुम इल्ला वहुवा युहसिनु बिल्लाहि दन, रवाहु मुस्लिम। कोई भी शख्स दुनिया से ना जाए मगर वो अल्लाह के साथ अच्छे गुमान करता हुआ, अल्लाह रब्बुल आलमीन से हुस्न ज़न रखता हुआ इस दुनिया से वो रुख्सत हो। अगर ये कैफियत है तो यकीनन उसका खात्मा खैर पर है। एक और रिवायत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अहब्ब लिका अल्लाह अहब्ब अल्लाह लिका, जो अल्लाह से मिलना चाहता है अल्लाह भी उससे मिलना चाहता है। वो मन करह लिका अल्लाह, और जो अल्लाह से मिलना नापसंद करता है अल्लाह भी उससे मिलना नहीं चाहता। हज़रत आयशा फरमाती हैं, इन्ना लनकरहुल मौत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम सब मौत नहीं चाहते, हम सब मरना नहीं चाहते। इंसान की तबीयत है बुराइयाँ नहीं चाहता, तकलीफ नहीं चाहता, परेशानी नहीं चाहता, मौत को भी सोच कर हम नहीं चाहते। काल ले सदाक, ये मकसूद नहीं है इससे। फिर क्या है, वलाकिन्नल मोमिन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लेकिन इससे मुराद ये है कि मोमिन के पास जब मौत आ पहुँचती है, उसके अलामात और आसार सामने आ जाते हैं, उस शख्स के अलावा कोई दूसरा नहीं जान सकता, बुशरा बिरज़वानिल्लाह व करामती, रब की तरफ से अगर वो नेक और सवाले है, रब की तरफ से बिशारतें उसे सुनाई जाती हैं, वो सुनता है, देखता है उन सारी चीज़ों को जो फरिश्तों की तरफ से उस मौके पर उसके सामने लाकर रखी जाती हैं, सुनाई जाती हैं, बताई जाती हैं। फलैसा शैउन अहब्ब इलैही, उस वक्त उसकी निगाह में उससे बेहतर और कोई चीज़ नहीं होती कि वो अपने रब के सामने वो पहुंच जाए और इन सारी चीज़ों को इख्तियार कर ले। फ़अहब्ब लिका अल्लाह,
ऐसे मौके पर उसकी दिलों के अंदर जो चाहत आती है इंगड़ाइयाँ लेती हैं कि काश मैं जल्दी से अपने रब के पास चला जाता। फ़अहब्बल्लाहु लिक़ाअ, अल्लाह भी अपने उस बंदे से यकीनन मिलना चाहता है। लेकिन इसके बरखिलाफ़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, व इन्नल काफिर इदा हुदिरा बिशै इदा हुदिर, जब उसका आखिरी वक्त आता है, मौत का वक्त आता है, बुशरा बिअज़ाबिल्लाहि वक़ूबति, तो अल्लाह के अज़ाब और उसकी सज़ा की चीज़ों को उसके सामने लाया जाता है। फलैस शैउन अकरा इलैह, तो उसे सबसे ज़्यादा जो चीज़ नापसंद उस मौके पर लगती है वो चीज़ है जो उसके बाद होने वाला है, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास जाने का तसव्वुर। करीह लिका अल्लाह, फिर वो अल्लाह से मिलना नापसंद करता। वो करीह अल्लाह लिका, अल्लाह भी ऐसे बंदे से नहीं मिलना चाहता। सही मुस्लिम में उबादे बिन सामित की रिवायत। इससे मालूम हुआ कि ये नज़ा के वक्त की कैफियत है। उस मौके पर इंसान की जो पिछली ज़िंदगी है, बेहतर और अफजल ज़िंदगी वो जो गुजार चुका है नेकियों में, अच्छाइयों में, भलाइयों में, उसके असरात उसकी निगाहों के सामने आएंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन मरने से पहले खुशी के लम्हात उसकी निगाहों के सामने लाएगा और वो बंदा मचल उठेगा, अपने रब से मिलने की तमन्ना करेगा। ये वक्त का की ये कैफियत है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने यहाँ तज़किरा फरमाया है। भाइयों और दोस्तों, यकीनन ये वो चीज़ है जो हर शख्स के सामने आती है, चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो। दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें उन लोगों में से बनाए जो नेक और सालेह हैं और उनके सामने रब्बे ज़ुल जलाल की तरफ से खुशनुदी के पैगामात, रहमत के फरिश्ते लेकर के आएँ और जन्नत की बिशारत दें। यकीनन इससे बढ़ कर के दुनिया की कोई भी तमन्ना नहीं जो एक मुसलमान तमन्ना कर सकता है। इंसान दुनिया से चला गया, आंखें बंद हो गईं, रूह निकाल ली गई, उसके बाद की कैफियत क्या है, क्या हालात उस इंसान के ऊपर तारी होते हैं, उसके बाद के मराहिल क्या हैं, क्या क्या चीज़ें हैं जो उसके बाद की ज़िंदगी में पेश आने वाली हैं। किताब व सुन्नत की नुसूस भरे पड़े हैं और बेशुमार चीज़ें हैं जो उस मौके पर पेश आने वाली हैं। रफ्ता रफ्ता अल्लाह रब्बुल आलमीन के दिए हुए निज़ाम की रोशनी में आइए मुख्तसर मुख्तसर बहुत सारी चीज़ें जो इसके बाद पेश आने वाली हैं उसका तज़किरा इख्तिसार के साथ आपके सामने पेश किया जाए। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, बंदे को अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी रूह जब निकाल लेता है और कफन दफन के बाद जब उसे कब्र के अंदर लिटा दिया जाता है, सारे काम मुकम्मल हो जाते हैं और लोग लौटने लगते हैं अपने घरों की तरफ, चंद बातें वहाँ होती हैं। नंबर एक, लोग पलटते ही, जैसे ही लोग पलटना शुरू होते हैं, उनके जूतों की आहट उसके कान में सुनाई देती है कि लोग जा रहे हैं। काल, एक और चीज़ होती है, यह अति ही मलकान, उसी वक्त दो फरिश्ते उसके पास आते हैं, बाज़ रिवायात में उनका नाम भी जिक्र है, मुनकर और नकीर। वो उन्हें बिठाते हैं और उनसे पूछते हैं, इस आदमी के बारे में आपका क्या ख्याल है? मोमिन शख्स कहता है, मैं गवाही देता हूँ इस बात की कि वो अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। उससे कहा जाता है, तुम अपना ठिकाना जहन्नम के अंदर देख लो, अगर तुमने ईमान का रास्ता ना अपनाया होता, नेक और साले अमल ना किया होता, तो ये तुम्हारे लिए ठिकाना मुतय्यन था। और वो ठिकाना देख लो जो ईमान इख्तियार कर लेने के बाद अल्लाह ने जन्नत के अंदर तुम्हारा ठिकाना बनाया हुआ है। दोनों ठिकाने उसे दिखाए जाते हैं, जहन्नम वाला ठिकाना भी और जन्नत वाला ठिकाना जो अल्लाह ने बदल करके उसे जन्नत की शक्ल में दिया है, दोनों को उसे उसी वक्त दिखाया जाता है। उसके बाद चूंकि वो नेक और सालेह और मोमिन है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के दिए हुए उसूलों और रास्तों पर ज़िंदगी गुजारने वाला ईमान वाला शख्स है, इसलिए एक और चीज़ उस वक्त पेश आती है, युफ़सह लहु फ़ी क़ब्रिही सबऊन ज़िराअन, 70 गज़ वो कब्र चौड़ा कर दी जाती है, चौड़ी कर दी जाती है, कुशादा कर दी जाती है 70 गज़ तक, गोया कि
दुनिया के अंदर जिस महल का तमन्ना कर रहा था, मरते ही अगर वो नेक और सालेह है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके निगाहों के पहुंचने की दूरी तक अल्लाह रब्बुल आलमीन इस कदर कुशादगी कर देगा कि 70 गज़ की दूरी जो मुख्तसर सी जगह थी, अल्लाह के फजल से वो खूब कुशादा हो जाती है। और एक और चीज़ वहाँ पेश आती है, वयमलौ अलैहि खदरन इला यौमिल क़ियामा। इंसान को हरियाली बहुत पसंद है, ताजगी बहुत पसंद है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस गड्ढे को जो मरने के बाद की जिंदगी में या तो जहन्नम के गड्ढों में से गड्ढा है या जन्नत की क्यारियों में से एक क्यारी है, अल्लाह उसे क्यारी बना देता है। वयमलौ अलैहि खदरन, वहां हरियाली अल्लाह रब्बुल आलमीन पैदा कर देता है। यह सिलसिला कब तक के लिए जारी रहेगा? इला यौमिल क़ियामा। नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यह सिलसिला क़ियामत तक जारी रहेगा। रिवायत सही मुस्लिम की है। चंद इन चीज़ों के अलावा उस कब्र के अंदर और भी कुछ चीज़ें हैं जो पेश आएंगी। सवाल और जवाब जब होगा तो क्या कैफियत इंसान के ऊपर गुजरेगी? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू बिलकौलि साबित फिल हयात दुनिया व फिल आखिरा। ये आयत करीमा नाजिल हुई कि अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह के कहने वाले शख्स, उस पर अमल करने वाले शख्स, उसके तकाजे को अपनी ज़िंदगी के अंदर लाने वाले शख्स के लिए एक अज़ीमुश्शान नेमत दुनिया के अंदर और मरने के बाद कब्र के अंदर और उसके बाद की जो हमेशा हमेशा की ज़िंदगी है आखिरत के अंदर, हर जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे साबित कदम रखेगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये आयत करीमा अजाब कब्र के बारे में नाजिल हुई। अगर अजाब कब्र से बचना चाहते हैं तो यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन से सबात कदमी की हमें दुआ करते रहनी चाहिए। फयकालु लहू, उससे पूछा जाएगा उस कब्र के अंदर मन रब्बुका, फयकूलु रब्बी अल्लाह, हमारा रब अल्लाह है। पढ़ा लिखा है या अनपढ़ और जाहिल है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे तौफीक देगा क्योंकि वो नेक और सालेह है। रब्बी अल्लाह व नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, فذلك قوله يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة। यकीनन ये जवाब हमसे सबात कदमी चाहता है कि हम डट करके और सबात कदमी के साथ इन सवालात के जवाबात दे सकें। वो ईमान ही है जो इंसान की ज़ुबान को वहाँ कायम रख सकता है, सही जवाब के लिए उसको उसे तैयार कर सकता है। और क्या होता है उस कब्र के अंदर? उस कब्र के अंदर मोमिन की रूह जब निकाल ली जाती है और वो रूह आगे की तरफ बढ़ती है तो निगाह उसका पीछा करती है। नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे मौके पर उसकी आँख को बंद कर दिया जाए क्योंकि रूह के पीछे ही निगाह भी भागती है। आगे फरमाते हैं नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक रिवायत के अंदर हज़रत अबू हुर्रा की रिवायत है, जब मोमिन की रूह निकलती है दो फरिश्ते आते हैं और उन रूहों को लेकर के और आगे की तरफ बढ़ते हैं। उस रूह के अंदर खुशबू होती है, फ़ज़करा मिन तीब रीहिहा, खुशखबरी है मुसलमानों के लिए, अहले ईमान के लिए, अमले सालेह करने के लिए, अच्छाइयाँ और भलाइयाँ करने वालों के लिए। वो रूह जो निकाल कर वो फरिश्ते ले जाएंगे खुशबू से मुअत्तर होगी, उस रूह के अंदर खुशबू होगी। वज़करल मिस्क, मुश्क की खुशबू किस कदर बेहतरीन है। नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये खुशबू निकलेगी उसके अंदर से। वो यकूल अहलुस समा, ज़मीन से लेकर के वो आसमान की तरफ बढ़ेंगे वो फरिश्ते, आसमान के लोग कहेंगे रूहन तय्यिबा, ये तो बहुत प्यारा खुशबू है, जात मिन क़िबलिल अर्ज़, ज़मीन की तरफ से ये खुशबू आ रही है, कौन है ये? सल्लल्लाहु अलैक, अल्लाह की रहमतें हों तुम्हारे ऊपर। वाला जसदिन कुंती अंतफी, और उस जिस्म पर अल्लाह की रहमत हो जिस जिस्म के अंदर तू मौजूद थी, वो रूह आज रूहों को साफ करने का वक्त है, रूहों को पाकीज़ा बनाने का वक्त है। आज अगर हमने किया तो कल ये खुशखबरी हर उस इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से मिलने वाली है जिस जिस्म को तूने आबाद कर रखा था उस पर अल्लाह की रहमत हो,
ये फरिश्ते दुआ देते हैं, वो रहमत के फरिश्ते जो आसमान के अंदर हैं। फयुंतलकु बिही इला रब्बिही अज़्ज़ व जल, वहीं पर बस नहीं बल्कि रफ्तार बढ़ती जा रही है। पहला आसमान तय हो गया, दूसरा आसमान तय हो गया, तीसरा आसमान तय हो गया, यहाँ तक कि रब्बे ज़ुलजलाल की बारगाह तक उस रूह को पहुँचने का शरफ अल्लाह रब्बुल आलमीन देता है। सुम्मा यकूल, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से कहा जाता है, इंतलिकु बिही इला आखिरिल अजल, ले जाओ मेरे इस बंदे को, कहाँ ले जाओ, सिदरतुल मुंतहा की तरफ ले जाओ, वहाँ मुसलमानों की रूहें अल्लाह के हुक्म से वहाँ इकट्ठी की जाती हैं, ले जाओ हमारे इस बंदे की रूह को वहाँ, यानी सिदरतुल मुंतहा की तरफ। लेकिन इसके बरखिलाफ अगर वो रूह दूसरे अंदाज की है, काफिर है, सही और दुरुस्त नहीं है, रूह जब उसकी निकलती है जिस्म से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बदबू का तज़किरा किया और लानत का तज़किरा किया, बदबूदार है और उसके ऊपर लानत की फिटकार है। वो यकूल अहलुस समा, और आसमान से आसमान वाले कहते हैं, रूहुन खबीसा, ये तो नहायत ही खबीस और रद्दी रूह है, जात मिन क़बलिल अर्ध, ये कहाँ से ये बदबूदार खुशबू, बदबूदार ये हवा आ रही है, जात मिन क़बलिल अर्ध, ये तो ज़मीन की तरफ से आ रही है। फयुकाल, ये कहा जाता है, इंतलिकु बिही इला आखिरिल अजल, सिज्जीन में इसको भेज दो। सही मुस्लिम की रिवायत है। दोस्तों और भाइयों, कब्र के अंदर सारे इंसानों के साथ ये सलूक होता है। हमारी भी कुछ तमन्नाएं हैं, हम मुसलमानों की तमन्नाएं हैं, अल्लाह हमारी रूह जब ले जाए तो पहली किस्म की रूहों में उसका शुमार करे कि उन रूहों के अंदर खुशबू हो, ये अमल की खुशबू है, ये ईमान की खुशबू है, ये अल्लाह के कलाम की तिलावत की खुशबू है, ये नमाज की खुशबू है, ये जिक्र और अज़कार की खुशबू है, जो अभी हमको समझ में नहीं आती लेकिन अल्लाह के हुक्म से रूह निकलते ही वो रूह मुअत्तर हो जाती है और रब्बे ज़ुलजलाल की बारगाह में पेश की जाती है। इसी तरीके से एक और चीज़ उस कब्र के अंदर पेश आती है। हज़रत ज़ैद इब्ने साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, इन हाज़िहिल उम्मा तुबतला फ़ी क़ुबूरिहा, इस उम्मत को उसके कब्र के अंदर अल्लाह की तरफ से आजमाया जाता है। फलाउला अल्ला तदाफनु, अगर ये अंदेशा ना होता कि तुम दफन करना छोड़ दो, लदाउतुल्लाह, तुम्हें अल्लाह से ये इल्तिजा करता, ये दुआएं करता, अयुस्मियाकुम मिन अज़ाबिल क़ब्र, कि अल्लाह तुम्हें भी कब्र के आदाब को सुना दे जैसा कि मैं सुनता हूँ। अल्लज़ी अस्मउ मिन्हु, जो कि मैं सुन रहा हूँ, अल्लाह तुम्हें भी सुना दे और उससे तुम इबरत और नसीहत ले सको। लेकिन तुम्हारा दिल उसको कंट्रोल ना कर सकेगा और तुम मुर्दों को दफन करना ही छोड़ दो। फिर आपने हमारी तरफ मुतवज्जो होकर के हमें नसीहत किया और ये कहा, सिर्फ सहाबा के लिए ये नसीहत नहीं थी, ये सारे मुसलमानों के लिए, अबदुल आबाद के लिए ये नसीहत है। मुसलमानों, इस नसीहत को मजबूती के साथ थाम लो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ताउदु बिल्लाहि मिन अज़ाबिन नार, ऐ मुसलमानों, अल्लाह के अज़ाब से, जहन्नम के अज़ाब से तुम अल्लाह की पनाह मांगो। कालू, सहाबा ने फौरन, ये सहाबा की खसूसियत थी, ये सहाबा के एक अंदाज था कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जब भी कोई हुक्म आता तो उसे फौरन ही इख्तियार करते थे। कालू, फौरन उन्होंने कहा, नऊज़ु बिल्लाह मिन अज़ाबिन नार, हम सब अल्लाह की पनाह चाहते हैं जहन्नम की अज़ाब से। फ़क़ाल तअव्वज़ु बिल्लाहि मिन अज़ाबिल क़ब्र, लोगो, कब्र की अज़ाब से अल्लाह की पनाह मांगो। सहाबा ने कहा, नऊज़ु बिल्लाहि मिन अज़ाबिल क़ब्र, हम सब पनाह मांगते हैं कब्र की अज़ाब से। फिर आपने कहा, तअव्वज़ु बिल्लाहि मिन अल फितन, इस अज़ाब में मुबतला करने वाले कामों से अल्लाह की पनाह मांगो। तअव्वज़ु बिल्लाहि मिन अल फितन, ऐ भाइयो, ऐ मुसलमानों, अल्लाह की पनाह चाहो उन तमाम फितनों से जो रुए ज़मीन के अंदर तुम्हारे ऊपर मुसल्लत हैं। मा ज़हरा मिन्हा वमा बतन, बास चीज़ें उसमें से जाहिर हैं, तुम अपनी आँखों से देख रहे हो लेकिन बास छिपी हुई हैं, आँखों से नज़र नहीं आती, ये सारे के सारे फितने हैं। अल्लाह से पनाह मांगो, अल्लाह की पनाह में आ जाओ ताकि अज़ाब से अपने आप को बचा सको। قالوا نعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن
उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तअव्वुदु बिल्लाहि मिन फितनति दज्जाल, दज्जाल के फितने से भी अल्लाह की पनाह मांगो। कालू नऊज़ु बिल्लाहि मिन फितनति दज्जाल, रवाहु मुस्लिम। दोस्तों और भाइयों, यकीनन ये ऐसे लम्हात हैं जिन लम्हात का इंसान इंतज़ार ज़्यादा देर नहीं कर सकता। इन लम्हात के साथ साथ उसे गुज़रते ही रहना है, उसकी तरफ बढ़ते ही जाना है। एक एक सांस इंसान का जो गुज़र रहा है वो उसे इन्हीं हालात की तरफ उसे करीब कर रहा है, और करीब है कि वो भी उन्हीं की फहरिस्त में शामिल हो जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब की हिफाजत फरमाए। उसके बाद मेरे भाइयों और दोस्तों, वो लम्हात आएंगे जिन्हें क़यामत कहते हैं। कब्र से निकल कर, कब्र का मरहला ख़त्म हो गया, बरज़ख़ ख़त्म हो गई, अब क़यामत कायम हो गई। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को क़यामत के अंदर भी साबित कदम रखे और नेक और सालेह लोगों में हमारा शुमार फरमाए। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं, क़यामत का मुख्तसर मंज़र, वक्त नहीं कि ज़्यादा तफसील आपके सामने हो। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं, यौम यकूमुन नासु लिरब्बिल आलमीन, जिस दिन की लोग अपने रब के सामने खड़े होंगे। यकूम फरमाते हैं, यकूम अहदुहुम फी शहमतिन, यकूम अहदुहुम फी रशहिही इला अंसाफ उज़नैही, हर शख्स अपने अपने पसीनों के अंदर डूबा होगा। कहाँ तक ये पसीना होगा? रब के सामने सारे के सारे लोग जितने भी हैं, अव्वल ता आखिर आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक जितने भी पैदा हुए, सारे एक ही मैदान के अंदर रब के सामने खड़े होंगे, अपने अपने अमल के एतबार से पसीनों के अंदर डूबे होंगे। ये और इस जैसी और रिवायात हैं, उन रिवायात का खुलासा ये है कि लोग अपने आमाल के एतबार से पसीनों में डूबे होंगे, कुछ लोग अपने घुटने तक होंगे, कुछ लोगों का पसीना उनके घुटनों तक होगा, कुछ लोगों का पसीना उनके टखनों तक होगा, टखना पहले है उसके बाद घुटना है, और कुछ लोगों का पसीना उनकी कमर तक होगा, और कुछ लोगों का पसीना उनके मुंह तक होगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल अरक यौमल क़ियामा लयज़हबु फिल अर्द 70 बाअन, सिर्फ यही नहीं कि ऊपर पसीना आ रहा है और लोग उस पसीने में अपने आमाल के एतबार से होंगे, बल्कि वो नीचे भी ज़मीन के अंदर भी 70 गज 70 हाथ नीचे भी वो पसीना होगा, नीचे भी पसीना ऊपर भी पसीना। दोस्तों और भाइयों, पसीने में वो इंसान डूबा हुआ होगा, अपने अपने अमल के एतबार से हर शख्स इन पसीनों के अंदर होगा, और रब के सामने सारे लोगों को खड़े होना है, लेकिन किस पोजीशन में खड़ा होगा? हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान फरमाती हैं, युहशरुन नास यौमल क़ियामा, लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन क़ियामत के दिन इकट्ठा फरमाएगा, हुफातन, नंगे होंगे, बदन पर कोई कपड़ा नहीं होगा, हुफातन, नंगे पैर होंगे, उरातन, नंगे जिस्म होंगे, गुरलन, उनके शर्मगाह कटे हुए नहीं होंगे, उनका खतना कटा हुआ नहीं होगा। कुल तो या रसूल अल्लाह, ये वही कैफियत है जिस कैफियत में दुनिया के अंदर आए थे। कुल तो या रसूल अल्लाह अन्निसाउ वर्रिजालु जमीअन यंज़ुरु बाज़ुहुम इला बाज़, सारे मर्द और ख़वातीन एक दूसरे को देखेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या आयशा अल अमरु अशद, मामला कहीं ज़्यादा ख़तरनाक होगा, बहुत शदीद होगा मामला, अन यंज़ुरु बाज़ुहुम इला बाज़, कि कोई किसी दूसरे की तरफ निगाह उठा सके, नफसी नफसी का आलम होगा। सारे अंबिया की ज़ुबान पर नफसी होगा, सारे इंसानों की ज़ुबान पर नफसी होगा, ऐ अल्लाह तू मुझे बचा ले, ऐ अल्लाह मैं तुझसे नजात चाहता हूँ, ऐ अल्लाह हर तरह के आज़ाब से तू मुझे महफूज रख, ये हर एक की ज़ुबान पर अपनी फ़िक्र होगी। काश यही हकीकत आज के दिन के अंदर जहाँ अमल है और जहाँ अपने नफ्स का, अपने अमल का मुहासबा है, अपने माल का मुहासबा है,
अपने कैरियर का मुहासबा है, आज के दिन भी अगर यही तस्वूर हो जाए तो यकीनन वो इंसान आने वाले कल के अंदर पछतावे में ना होगा, बल्कि उन खुशनसीब लोगों में से होगा जिन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन हर तरह की तकलीफ़ से निजात देगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको हर तरह की मुसीबतों से बचाए, दुनिया और आखिर हर तरह के अज़ाब से महफूज रखे। खुश नसीब लोग जो जन्नती होंगे और बदनसीब जो जहन्नमी होंगे। चंद लोगों का तज़किरा। हज़रत अबू हुर्रा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, इहतज्जतिन नार वल जन्ना, दोनों का आपस में बहसो मुबाहसा हुआ, जन्नत और जहन्नम का। इसने कहा, जहन्नम ने कहा, यदखुलुनिल जब्बारून, सरकश लोग मेरे पास आएंगे, मेरे पास जिन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन भेजा ये सरकश किस्म के लोग होंगे, वल मुतकब्बिरून और घमंडी किस्म के लोग होंगे। जन्नत कहेगी, यदखुलुनिल दुआफा वल मसाकीन, कमज़ोर लोग होंगे, मिस्कीन लोग होंगे, ये मेरे पास आएंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाएगा इससे, यानी जहन्नम से कहेगा, अंत अज़ाबी, तू मेरी अज़ाब है, बिकी उअज़्ज़िबु बिकी मन अशा, तेरे ज़रिए से मैं जिसको चाहूँगा उसे अज़ाब दूँगा। यानी लोगों के आमाल इस लायक होंगे कि उन आमाल की वजह से, बदआमालियों की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन जहन्नम की शक्ल में उन्हें अज़ाब देगा। दो ही चीज़ें हैं, या तो जन्नत या जहन्नम। वकाल लिहादिही, और जन्नत से कहेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन, अंति रहमती, तू मेरी रहमत का मजहर है, मेरी रहमत का तो मजहर है। अरहमु बिकी मन नशा, जिस पर मैं रहमत करना चाहूँ तुम्हारे पास मैं उन्हें भेज दूँगा। वलिकुल्लि वाहिदति मिनकुमा मिलूहा, और याद रखो तुम दोनों को मैं भरूँगा। जन्नत कितनी कुशादा है, जहन्नम कितनी कुशादा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दोनों से कहा कि तुम दोनों के भरने की जिम्मेदारी हमारी है। सही मुस्लिम। एक और रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फअम्मन नार फला तमतली, जहन्नम नहीं भरेगी, सारे के सारे जहन्नमी जहन्नम के अंदर डाल दिए जाएंगे, फिर भी जहन्नम के अंदर जगह होगी। फयदउ कदमहु अलैहा, जहन्नम पर अल्लाह अपना कदम रखेगा। फतकूलु कतिन कतिन, तो जहन्नम कहेगी बस बस बस, और आगे फरमाएगा फहुनालिका तमतलियु, अब वो भर जाएगी। वयुज़्वा बादुहा इला बाद, और वो आपस में एक दूसरे के साथ सिमट करके मिल जाएगी, तंग हो जाएगी, और भरने की जो कैफियत होती है वो मुकम्मल तौर पर सामने आ जाएगी। सही मुस्लिम। एक और रिवायत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वला यज़लिमुल्लाहु मिन खल्क़िही अहदा, अल्लाह अपने मखलूक में किसी के ऊपर ज़्यादती नहीं करेगा कि जो जगह बची हुई थी उसमें कुछ और लोगों को डाल देता कि भर जाए, नहीं, ज़्यादती नहीं करेगा अल्लाह। जो जहन्नम के मुस्तहिक नहीं है उन्हें जहन्नम में नहीं डालेगा, ना ही ऐसी मखलूक पैदा करके उन्हें डालेगा। किसी भी को अल्लाह रब्बुल आलमीन जहन्नम के अंदर जो उसके मुस्तहिक नहीं है उन्हें कतई तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन नहीं डालेगा, बल्कि रब्बे जुल जलाल ऐसे मौके पर अपना कदम जहन्नम पर रखेगा, जहन्नम सिकुड़ जाएगी, और फिर उसके अंदर की जो खाली जगह है उस सिकुड़ने की वजह से वो खाली जगह ख़त्म हो जाएगी। और जन्नत का जो मामला है, जन्नत के ताल्लुक से, वह अमल जन्ना فَإِنَّ اللَّهَ يُنشِئُ لَهَا خَلْقًا, जन्नत में बहुत सारी जगह बचेगी, जहाँ सारे जन्नतियों को जन्नत में दाखिल करने के बाद भी जन्नत में बहुत सारी जगहें ऐसी होंगी जहाँ रहने वाले लोग नहीं होंगे। क्या करेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन? मखलूक पैदा करेगा। जन्नत में वो जगहें जो खाली हैं अल्लाह मखलूक पैदा करेगा उस मौके पर। فَيُسْكِنُهُمْ فَضْلَ الْجَنَّةِ, जन्नत की जो जगहें खाली हैं पैदा किए हुए मखलूक को उसमें डाल देगा। ये अल्लाह का फजल, अल्लाह की मेहरबानी कि जिसे चाहे उसे अपना फजल अता फरमाए, लेकिन सज़ा सिर्फ उसे देगा जो सज़ा का मुस्तहिक है। ये रिवायत भी सही मुस्लिम की है। इसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
एक मौके पर लोगों को ये बताया कि वो कौन लोग हैं जो जन्नत में जाएंगे और वो कौन लोग हैं जो जहन्नम में जाएंगे। आपने फरमाया अला उखबिरुकुम बिअहलिल जन्नत, क्या जन्नतियों के बारे में मैं तुम्हें ना बताऊं? कालू बला, ज़रूर। आपने फरमाया कुल्लु ज़ईफिन मुतज़ाअफ, हर कमज़ोर नातवां और वो शख्स जिसे लोगों ने कमज़ोर और हकीर समझ रखा हो, दुनियावी एतबार से, मालो दौलत के एतबार से, मनसब के एतबार से, दर्जे और मर्तबे के एतबार से कोई हैसियत लोगों की निगाह में नहीं, कमज़ोर तरीन लोगों में शुमार होता है और इस बुनियाद पर हकारत की निगाह से उसे देखा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस तरह के लोग जन्नती होंगे, लोगों की निगाह में कोई हैसियत नहीं मगर अल्लाह की निगाह में ऐसे लोगों की हैसियत होगी, उनके आमाल जिन्होंने उन्हें नेकियों की तरफ गामजन किया और लोगों ने उसे उनकी कमज़ोरी समझा। अला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लौ अक्समा अल्लाह ला बर्रा, इनकी नेकी का आलम यह होगा कि अगर दुनिया में रहते हुए कसम खा लें अल्लाह पर कि ए अल्लाह मैं कसम खाता हूँ इस चीज़ के लिए तो ज़रूर ये काम कर दे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी कसम ज़रूर पूरी कर देगा, ये वो खुशनसीब लोग होंगे। फिर आपने जहन्नमियों के बारे में बताते हुए फरमाया कुल्लु उतुल्लिन जवादिन मुस्तकबिर, जहन्नमी वो शख्स होगा जो बहुत ही ज़्यादा ढीठ किस्म का होगा, बहुत ज़्यादा लड़ने झगड़ने वाला होगा, सख्त दिल होगा और उसके दिलों के अंदर सख्ती नाम की चीज़ें उसके जिस्म के अंग अंग के अंदर पाई जाती होंगी। अगर ये मिजाज है तो ये उन सिफात में से है जो उसे जहन्नम की तरफ ले जाने वाला है। जवादिन, जवाद यानी माल और दौलत को फूंक फूंक करके जमा करने वाला। मनूइन, अल्लाह के रास्ते में फ़र्द हो या नफल खर्च ना करने वाला। मुस्तकबिर, और वो शख्स जो रब्बे ज़ुलजलाल के अहकाम को जानने और सुनने के बाद चूंकि मिजाज के मुताबिक नहीं, अना के मुआफिक नहीं, तबीयत और चाहत और समाज के मुआफिक नहीं, इसलिए ऐसी चीज़ों को कबूल ना करने वाला शख्स ये भी उसी फहरिस्त में एक होगा जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम में जाने वाले लोगों में से शुमार फरमाया। इसकी और वजाहत सही मुस्लिम की बल्कि सही बुखारी की उस रिवायत के ज़रिए से हम समझ सकते हैं जो सहल इब्न साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है। फरमाते हैं कि एक शख्स का गुज़र नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से हुआ, आपने लोगों से पूछा इस शख्स के बारे में तुम्हारी क्या राय है, लोगों ने फरमाया हरीयुन इन खतबा अय्युन का, ये ऐसा है कि अगर किसी लड़की को पैगाम निकाह दे दे तो लोग आगे बढ़कर उस पैगाम का खैर मकदम करेंगे। व इन शफा अय्युन शफा, और अगर किसी के बारे में ज़ुबान खोल दे सिफारिश करते हुए तो उसकी सिफारिश को रद्द ना किया जा सके। व इन काला अय्युन समा, और ज़ुबान अगर उसकी खुलती हो तो सारे लोग खामोश नजर आए, ऐसा ऊंचा मकाम समाज के अंदर उसको हासिल होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर खामोश रहे। एक और शख्स का वहां से गुजर हुआ मिन फुकरा इल मुस्लिमीन, मुसलमानों में जो कमजोर तरीन लोगों में से थे, गरीब लोगों में से और मोहताज लोगों में से थे, उसके बारे में भी पूछा तो लोगों ने कहा ये ऐसे हैं कि अगर पैगाम निकाह दें तो लोग यूं उनको वापस कर दें, अगर ये किसी के बारे में सिफारिश करें तो उनकी तरफ कोई तवज्जो ना दें, अगर कोई बात करें तो लोग उनकी बातों को गौर से ना सुने। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला दिया लोगों का मेयार ये है मगर रब्बे ज़ुलजलाल के यहाँ जो मेयार है वो ईमान और अमल से उसका ताल्लुक है। सुनो दोनों के अंदर के ईमान और अमल में किस कदर फ़र्क है।
هذا خير من ملء الارض مثل هذا, روئے زمین میں پہلا جو شخص ہے روئے زمین کو بھر دیں اس جیسے انسان کو, اور دوسرے پلڑے میں اس اکیلے ایک شخص کو لگا دیں, یہ شخص ان سارے لوگوں میں سب سے آگے ہوگا. هذا خیر, یہ افضل ہے یہ آدمی جس کے بارے میں تمہارا یہ تصور ہے, صحابہ کا یہ تصور تھا, جو تمہارا تصور ہے اس شخص کے بارے میں, اس کی فضیلت کا یہ عالم ہے کہ روئے زمین پہلے شخص جیسا آپ بھر دیں اور ایک پلڑے میں انہیں کر دیں, دوسرے میں اس شخص کو کریں تو یہ شخص اپنے پلڑے کے اعتبار سے بھاری ہوگا. آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں, معیار لوگوں کی زبان نہیں, معیار رب ذوالجلال کے یہاں وہ ہے جو دلوں کے حالات سے واقف ہے, جو ہمارے دلوں کی باریکیوں کو جانتا ہے, جو ہماری خطاؤں اور غلطیوں سے واقف ہے, ہماری آنکھوں کی خطاؤں سے واقف ہے, اور ہم کس کے بارے میں کیا پلان کرتے ہیں, کیا سوچتے ہیں, ان ساری چیزوں سے واقف ہے. میرے بھائیوں اور دوستو, وہاں ایک حساب ہوگا, مرنے کے بعد ایک وقت آئے گا کہ اللہ رب العالمین لوگوں کو اکٹھا کرے گا, حساب اور کتاب لیا جائے. کتنی منٹ میں ختم کر دوں؟ کتنے منٹ میں ختم کر دوں؟ 8 بجے. حساب و کتاب ہوگا. آیت کریمہ میں نے شروع میں تلاوت کیا, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. یہ وقت آئے گا حساب و کتاب کا, لیکن اس میں قابل ذکر ایک بات ہے جو میں یہاں پر ذکر کرنا چاہتا ہوں, ورنہ باتیں بہت ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, مَنْ حُوسِبَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عُذِّبَا, قیامت کے دن جس کا حساب ہوگا وہ ہلاک اور برباد ہو جائے گا, اسے عذاب ہوگا. دوسری روایت میں ہے ہلاک, وہ شخص ہلاک اور برباد ہو جائے گا. فقلتو, حضرت عائشہ کہتی ہیں, میں نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, الیس قد قال اللہ عز وجل, کیا رب ذوالجلال نے یہ نہیں کہا, فسوف یحاسب حسابا یسیرا, کہ اللہ حساب آسان لے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لیس ذاک الحساب, اسے حساب نہیں کہتے جو آیت کریمہ میں آیا ہوا ہے کہ اللہ آسان حساب لے گا. ذاک العرض, وہ تو پیشی ہے, اللہ اپنے بندے کے سامنے اس کے اعمال کو سامنے رکھے گا, اس کو پیشی کہتے ہیں کہ پیش کرے گا اللہ ان کے اعمال کو, تو نے غلطی کیا تھا, ہاں اللہ مجھ سے غلطی ہوئی تھی, تو نے یہ خطا کیا تھا, ہے اللہ یہ خطا ہم سے ہوئی تھی, یہ پیش کرے گا اللہ رب العالمین. لیکن کیوں کیا تھا, یہ جس کے بارے میں سوال ہوگا. وَمَن نُوقِشَ الْحِسَابَ عُذِّبَا, اور قیامت میں جس سے کیوں والی بات رکھی جائے گی سامنے رکھنے کے بعد, وہ ہلاک اور برباد ہوا, یعنی اس کی سزا ہوگی, کام جو کیا ہے رب ذوالجلال کی نافرمانی جو اس نے کی ہے, اللہ رب العالمین نے اس کی پکڑ کر لی ہے, اب وہ بچ کر کے کہیں نہیں جا سکتا. دوستو اور بھائیو, اب مرنے کے بعد یا تو اسے جنت ملے گی یا جہنم, دو ہی ہے, تیسری کوئی چیز نہیں ہے. ان دونوں چیزوں میں سے اسے کیا ملنے والی ہے؟ جنت ملنے والی ہے, تو اس کی نعمتیں اللہ رب العالمین اسے عطا فرمائے گا. جہنم ملنے والی ہے, تو اللہ رب العالمین وہ سزائیں اور وہ عذاب جو مرنے کے بعد برے لوگوں کے لیے تیار کر رکھا ہے, وہ ساری کی ساری چیزیں اس کے سامنے آنے والی ہیں. ایسے موقع پر جنت میں ڈالا جائے یا جہنم میں ڈالا جائے, ایک ایسی حقیقت آپ کے سامنے آئے گی جس کو سنے بغیر چارہ نہیں ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں, جنتی جنت میں جائیں گے, جہنمی جہنم میں جائیں گے, جب سب اپنی اپنی جگہیں لے لیں گے کیا ہوگا, اتی بالموت, اس موقع پر موت کو لایا جائے گا. جنت اور جہنم کے بیچ میں لا کر کے موت کو کھڑا کیا جائے گا. ثم یذبح, پھر موت کو ذبح کر دیا جائے گا. ثم یذبح, پھر موت کو ذبح کر دیا جائے گا. ثم ينادي مناد,
پھر اعلان کرنے والا یہ اعلان کرے گا یا اہل الجنت خلود لا موت، اے جنتیو ہمیشہ ہمیش جنت کے اندر رہو، موت نہیں آنے والی تمہارے اوپر۔ جہنمیوں سے بھی کہا جائے گا رہو اسی میں، اب موت آنے والی نہیں ہے۔ فیزداد اہل الجنت فرحاً، جنتی مارے خوشی کے مچل اٹھیں گے، ان کی خوشی میں اضافہ ہو جائے گا کہ اب ہماری یہ خوشی چھننے والی نہیں ہے، ہمیشہ ہمیش کی یہ خوشی ہے۔ اللہ ہم سب کو جنتی بنائے، ہمیشہ ہمیش کی جنت عطا فرمائے، اول تا آخر، اول قدم سے لے کر کے آخر تک اللہ رب العالمین ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ویزداد اہل النار حزنا الی حزنہم، جب کہ جہنمی جب یہ خبر سنیں گے، خبر دینے والے کی خبر، تو مارے غم کے ان کا غم اور زیادہ بڑھ جائے گا کہ اب موت بھی آنے والی۔ یا مالک لیقضی علینا ربک، کہیں گے اے مالک خازن جہنم اپنے رب سے کہیے کہ ہمارا خاتمہ کر دے۔ یا مالک لیقضی علینا ربک قال انکم ماکثون، پڑے رہو اسی کے اندر، خاتمہ ہونے والا نہیں ہے۔ آئیے وہ جنت اور جہنم جو ہم اپنے اعمال کے ذریعے سے، اچھے اعمال یا برے اعمال، اور انشاءاللہ اسی پر خیر ہوگا اور اسی کے ساتھ ساتھ گفتگو کو ختم کیا جائے گا۔ حالانکہ مرنے کے بعد بہت سارے مواقف ہوں گے، وہاں کیا کیا پوچھا جائے گا، قدم نہیں ہٹ سکتے جب تک پانچ سوال نہ کیا جائے۔ سب سے پہلا سوال جو بندے سے اللہ رب العالمین حساب کرنے کے لیے پوچھے گا آپ کی نماز کے بارے میں ہوگا، اللہ عمر کے بارے میں پوچھے گا، اللہ جوانی کے بارے میں پوچھے گا، اللہ علم اور عمل کے بارے میں پوچھے گا، اللہ رب العالمین ہمارے مال کے بارے میں پوچھے گا، مال کہاں سے آیا اور مال کہاں خرچ کیا۔ سارے سوالات یہ سب مرنے کے بعد ہی ہوں گے، اسی کا نام حساب ہے، ان تفصیلات میں نہیں جانا ہے۔ ایک وقت کو سامنے رکھتے ہوئے صرف دو چیزیں آپ کے سامنے ذکر کرنی ہیں، جہنم پہلے اور اس کے بعد جنت۔ مختصر طور پر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جب جہنمی جہنم کے قریب آئیں گے، سمعوا لها تغیظا وزفیرا، سمعوا لها تغیظا، غصے سے بلکہ اس کے شہیق، اس کی چیخ اور چنگھاڑ بھی سنیں گے۔ جہنمی جب جہنم کے قریب لائے جائیں گے تو اس کی چنگھاڑ، اور وہ چنگھاڑ مارے غصے سے وہ پھٹ رہی ہوگی، تکاد تمیز من الغیظ، قریب ہے کہ وہ غصے سے پھٹ پڑے۔ وہ اللہ کی معصیت کرنے والے، رب ذوالجلال کی نافرمانی کرنے والے، شرک کرنے والے، اللہ کے برابر لوگوں کو کھڑا کرنے والے کے خلاف آج وہ اپنے غم و غصے کا اظہار کرنا چاہتی ہے، مارے غصے کے وہ پھٹ رہی ہے۔ کلما القی فیہا فوجون سألہم خزنتہا، جب جب اس کے اندر لوگ ڈالے جائیں گے تو اس کا خزانچی پوچھے گا، کیا تمہارے پاس رسول نہیں آیا، بتانے والے نہیں آئے، قرآن مجید تمہارے بیچ نہیں تھی؟ کہیں گے سب کچھ تھا لیکن ہم نے اس طرف کوئی توجہ نہیں دیا، کاش کی لو کنا نسمع او نعقل، لو کنا نسمع او نعقل ما کنا فی اصحاب السعیر، کاش ہم نے دنیا کے اندر کچھ بھی توجہ دیا ہوتا، کچھ بھی سن لیا ہوتا، کچھ بھی پڑھ لیا ہوتا، کچھ بھی رب کے سامنے کھڑا ہو گیا ہوتا، ہم نے رسولوں کی تحقیر نہ کی ہوتی، ہم نے رسولوں کے ماننے والوں کی تحقیر نہ کی ہوتی، ہم نے داڑھیوں کا مذاق نہ اڑایا ہوتا، ہم نے ٹخنے کے اوپر اٹھے ہوئے کپڑوں کا مذاق نہ اڑایا ہوتا، ہم نے شریعت اسلامیہ کا حق ادا کیا ہوتا۔ یہ ساری تمنائیں اس موقع پر وہ انسان کرے گا جسے اللہ رب العالمین کے حکم سے جہنم میں ڈالا جائے گا، تو کہے گا کاش یہ ہم نے کیا ہوتا تو
تو آج ہم جہنمی لوگوں کی فہرست میں نہ ہوتے اور ان کو اس جہنم کے اندر ڈالے جائے گا. لَهُم مِّن فَوْقِهِمْ ظُلَلٌ مِّنَ النَّارِ وَمِن تَحْتِهِمْ ظُلَلٌ, ان کے اوپر بھی آگ ہوگا, ان کے نیچے بھی آگ ہوگی, چاروں طرف آگ ہی آگ ہوگا, اس بیچ میں انہیں ڈالا جائے گا. ظُلَلٌ مِّنَ النَّارِ فَوْق مِّن فَوْقِهِمْ ظُلَلٌ وَمِن تَحْتِهِمْ ظُلَلٌ ذَلِكَ يُخَوِّفُ اللَّهُ بِهِ عِبَادَهُ يَا عِبَادِ فَاتَّقُونَ. اللہ اپنے غضب سے تم کو ڈرا رہا ہے, اے میرے بندو ڈر جاؤ اللہ سے, خوف کھاؤ اللہ کے عذاب سے, ڈرو, یہ ڈرنے کی جگہ ہے. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. جس نے آج اللہ کے ڈر کا حق ادا کیا, رب کے ڈر سے کھڑا ہوا اس جگہ کے اندر جسے ہم نماز کہتے ہیں, آج اگر اس نے ڈرنے کا کام کیا, کل وہ امن و امان میں رہے گا, کل وہ اللہ کی خوشیوں میں ہوگا, رب ذوالجلال اسے راضی کرے گا. لیکن آج اگر اس نے ڈرنے کا کام نہ کیا تو کیا ہوگا, اس آگ کے اندر, دہکتی آگ کے اندر, چنگھاڑتی ہوئی آگ کے اندر, چاروں طرف جس کے شعلے ہی شعلے ابل رہے ہوں گے, اس کے اندر اللہ رب العالمین ڈال دے گا. وَخَابَ كُلُّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ. برباد ہو گئے, ہلاک ہو گئے, تباہ ہو گئے سارے سرکش لوگ جنہوں نے اکڑ دکھائی, جنہوں نے رب کی زمین ہی پر رب کی روزیوں کو کھا کھا کر کے انہوں نے رب کے سامنے نوٹنکی کی ناچ ناچی, رب کا مذاق اڑایا, اس کے دین کا مذاق اڑایا, انہوں نے ایک نہ مانی, کسی رسول کی نہ مانی, رب ذوالجلال کی کتاب کی نہیں مانی, اس روئے زمین پر رہ کر کے سرکشی کی انتہا جنہوں نے کر دی, رب ذوالجلال کہتا ہے خواب, تباہ ہو گئے, برباد ہو گئے. من ورائہ جہنم, ان کے پیچھے جہنم ہے, یہی ان کا ٹھکانہ ہوگا. ویسقا من ماء صدید, اور انہیں پیپ پلائے جائے گا, کھولتی ہوئی آگ پلائی جائے گی, ایسی ایسا پانی کہ جو منہ کے راستے سے جائے تو ان کے جسم کو چھلنی کر دے, ان کی اتڑیوں کو نکال کر کے باہر کر دے. اللہ رب العالمین کا عذاب سخت ہے دوستو اور بھائیو. لا یکاد یسیغہ, وہ اسے نگل بھی نہیں سکتا, تھوک بھی نہیں سکتا. ویأتیہ الموت من کل مکان, چاروں طرف سے ایسا منظر ہے کہ ہر ہر پل اسے موت کا منظر نظر آ رہا ہے. وَمَا هُوَ بِمَيِّت, لیکن موت اسے آ نہیں سکتی ہے. وَمِن وَرَائِهِ عَذَابٌ غَلِيظ, اور اس کے پیچھے خطرناک قسم کا عذاب ہے جو اللہ رب العالمین نے اسے ڈال دیا ہے. دوستو اور بھائیو, جہنم, یہ وہ ہے جہنم جس کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, یؤتا بجہنم یومئذ لها سبعون الف زمام, جہنم کو لایا جائے گا 70,000 لگام میں لگی ہوئی, بدھا ہوا یہ جہنم ہوگا, 70,000 اس کے لگام ہوں گے. ما کل زمام 70,000 ملک یجرونہا, ایک ایک لگام کو 70,000 فرشتے پکڑے ہوئے جہنم کو گھسیٹ کر کے لے جا رہے ہوں گے, صحیح مسلم کی یہ روایت ہے. لیکن اس کے اندر کی جو آگ ہوگی, جہنم یہ ہے, جہنم کا یہ منظر ہے, اس کے آگ کا جو ذرا اندازہ تو کریں, جو آگ اس کے اندر دہکائی گئی ہے اور اس کے اندر بھڑکائی گئی ہے, لال سے کالی ہو گئی ہے اور وہ مارے غصے کے تڑپ رہی ہے. نارکم ھذہ اللتی یوقد, تمہاری یہ آگ جو ابن آدم جلا رہا ہے, 70 گنا آگ سے, 70 گنا آگ مل کر کے جہنم کے آگ کے برابر ہی ہو سکتی ہے. لوگوں نے کہا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہی دنیا کی ایک جز ایک حصہ یہ آگ 70 حصوں میں سے, یہی ہمیں جھلسانے کے لیے کافی ہے. اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ 69 حصے بڑھ کر کے آگ کی وہ لپٹ ہوگی جو جہنم کی ہوگی.
اس کی گہرائی کا ذرا اندازہ کریں۔ جہنم کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار ایک آواز سنی کسی چیز کے گرنے کی، تو آپ فرماتے ہیں تدرون ما ھذا، پتہ ہے کہ یہ کیا چیز گری ہے؟ لوگوں نے کہا اللہ اور اس کے رسول کو زیادہ معلوم ہے۔ ھذا حجر رمی بہ فی النار، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ پتھر ہے جو جہنم میں پھینکا گیا ہے، منذ سبعین خریفا، اس کو پھینکے ہوئے 70 سال بیت چکے ہیں، 70 سال چلتے چلتے وہ پتھر اب جا کر کے جہنم کی گہرائی میں پہنچا ہے۔ 70 سال کی گہرائی چلتے چلتے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جہنم کی گہرائی، یہ صحیح مسلم کی روایت، اس کے درجات اور مرتبے دیکھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے اپنے اعمال کے اعتبار سے اللہ رب العالمین جہنم کے اندر لوگوں کو ڈالے گا، کوئی ٹخنے تک، کوئی گھٹنے تک، اور کسی کی آگ اس کے کمر تک ہوگی، اور کچھ لوگوں کی آگ ان کے گردن تک ہوگی۔ اللہ رب العالمین لوگوں کے اعمال کے اعتبار سے، ان کے گناہوں کے اعتبار سے، اور سب سے کمتر درجے کا وہ شخص ہوگا جسے آگ کا جوتا اور آگ کا تسمہ ہوگا جو اس کے جوتے کو اوپر باندھ دیا جائے گا، جس سے اس کا دماغ ہانڈی کے کھولنے کی طرح سے کھول رہا ہوگا، اور وہ شخص یہ سمجھے گا کہ مجھ سے زیادہ کوئی اور نہیں ہے جسے سخت عذاب میں مبتلا کیا گیا ہو۔ اس کی دانت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کافر کی دانت جو جہنم میں ڈالا جائے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی وہ احد پہاڑ جو دیکھ رہے ہو یہ سمجھو کہ ایک دانت ہے کافر کی، احد پہاڑ کافر کی ایک دانت کی طرح سے ہے، اتنا بڑا دانت ہوگا۔ اس کا چمڑا، اس کافر کا، اس آگ میں جانے کے بعد اس کے چمڑے کیسے ہوں گے؟ 3 دن تک مسلسل چلتے رہیں، یہ چمڑا آپ کے جسم میں جو لگا ہوا ہے، 3 دن کی مسافت چلتے رہیں گے، یہ چمڑے کی چوڑائی ہوگی جو اس دن میں ہو جائے گی۔ صحیح مسلم، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کافر کے ان دونوں کندھوں کے بیچ کی جو مسافت ہوگی 3 دن تک تیز رفتار گھوڑا، اور وہ بھی ایسا گھوڑا جو خوب تیز رفتاری کے ساتھ دوڑنے والا ہو، تو وہ جا کر کے پہنچ سکتا ہے۔ میرے بھائیو اور دوستو، یہ وہ جہنم ہے جس سے ہم سب کو برابر اللہ رب العالمین کی پناہ لینی چاہیے، دعائیں کرتے رہنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین اس کے عذاب سے ہمیں بچائے۔ یہ نہیں کہ چند دن کی بات ہے جہنم میں گئے پھر اللہ رب العالمین ہماری توحید کی وجہ سے جنت میں لائے گا، آپ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے۔ میرے بھائیو اور دوستو، 1 منٹ اور بچا ہوا ہے 8 بجنے میں، اور جنت کے تعلق سے چند اہم باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں۔ بہت ساری باتیں ہیں جو قرآن میں ذکر ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنتیوں کے درمیان کا درجہ اور مرتبہ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو ایسے ہی ہوگا جیسے ایک جنتی دوسرے جنتی کے درجے کو دیکھے گا آسمان میں، جیسے کہ ہم چاند یا تاروں کو نکلتا ہوا دیکھتے ہیں کہ وہ ایک چاند یا وہ ایک تارہ جو نکلا ہوا ہے، اتنا فاصلہ ہوگا آپس میں جنتیوں کے درمیان۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اتنی اونچائی پر جس کا درجہ اور مرتبہ ہوگا یہ تو انبیاء اور رسول ہوں گے، دوسرے لوگ وہاں نہیں پہنچ سکیں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، رجال آمنوا باللہ، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ واحد پر ایمان لائے، وصدق المرسلین، اور رسولوں کے دیے ہوئے راستے پر وہ چلتے ہوئے انہوں نے زندگی گزاری، یہی وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ رب العالمین اتنا بڑا درجہ اور مرتبہ دے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کہے گا اے جنتیو، جنتی کہیں گے لبیک ربنا وسعدیک والخیر فی یدیک، اللہ رب العالمین فرمائے گا هل رضیتم، اے جنتیو کیا تم راضی ہو؟ وہ کہیں گے وما لنا لا نرضى يا رب، اے ہمارے رب ہم کیوں راضی نہیں رہیں گے؟ وقد اعطيتنا ما لم تعط احد من العالمين، تو نے ہمیں تو وہ ساری چیزیں دے رکھی ہیں جو کسی کو بھی تو نے نہیں دیا۔ ہر جنتی کا یہی خیال ہوگا، اللہ رب العالمین کہے گا کیا میں تم سے اس سے زیادہ افضل چیز نہ دے دوں؟ لوگ کہیں گے اے اللہ، اس سے افضل چیز اور کیا ہو سکتی ہے جو تو نے ہمیں دے رکھا ہے؟ اللہ فرمائے گا احل علیکم رضوانی، میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تم سے اپنی رضا مندی کا اظہار کر دوں۔
फला असखतु अलैकुम बादहु अबदा, मैं कभी भी तुमसे नाराज ना हूं। इससे बढ़कर के और कौन सी नेमत होगी जो इंसान तमन्ना कर सकेगा? जन्नती मारे खुशी के आपस में एक दूसरे के साथ मस्त होंगे। सही मुस्लिम की ये रिवायत है। एक रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के एक दरख्त का तज़किरा किया कि एक तेज़ रफ्तार घोड़ा अगर जन्नत में एक दरख्त को तय करना चाहे कि एक दरख्त की जो लंबाई और चौड़ाई है तय कर ले, 100 साल तक तेज़ रफ्तारी के साथ दौड़ लगाएगा तो जाकर के उसे पार कर सकता है एक दरख्त को। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कितनी कुशादा ये जन्नत रखी है और किस कदर नेमतें हैं उसकी। एक मामूली सी नेमत का आपके सामने तज़किरा हुआ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फीहा मा ला ऐनुन रात, सच है आँखों ने देखा नहीं, कानों ने सुना नहीं, दिलों ने सोचा नहीं, कि वो कौन सी जन्नतें, वो कौन सी चीज़ें हैं जो जन्नत के अंदर जन्नतियों को मिलेंगी, लेकिन किन लोगों के लिए? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया आखिरी बात, तताजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजिअ यदउन रब्बहुम खौफन व तमअ। ये वो लोग होंगे जिनके पहलू उनके बिस्तर से अलग होंगे, मारे डर के, मारी उम्मीद के अपने रब से जुड़े होंगे, उससे रो रहे होंगे, उसके सामने हाथों को फैला रहे होंगे। वो कह रहे होंगे, ए अल्लाह तू हमारी गलतियों को माफ़ फरमा दे, हमें तू जन्नतुल फिरदौस में जगह दे दे। वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और अपने माल और दौलत को रब की रिदा के लिए खर्च कर रहे होंगे। फला तअलमु नफ्सुम मा उख्फिया लहुम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों के लिए वो चीज़ें रखे हुए हैं जो किसी इंसान को नहीं मालूम है, जो उनकी आँखों की ठंडक के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तैयार कर रखा है, और ये उनके कामों का बदला है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें मरने के बाद अता फरमाएगा। रब्बे ज़ुल जलाल से दुआ है, बारे इलाहा हम तमाम भाइयों को किताब व सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते रहने के साथ साथ हम सबको जन्नतुल फिरदौस का मुस्तहिक करार फरमाए, हमें जन्नतुल फिरदौस के रास्ते पर चलाए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर हमें चलाए, हमें किताब व सुन्नत को अपनी ज़िंदगी के अंदर दाखिल करने और उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहाबी अजमईन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। जी, सांप बिच्छू भी कब्र के अंदर होंगे, सजाएं मुख्तलिफ तरह की होंगी, फरिश्तों के हाथ के अंदर भारी किस्म के गुर्ज भी होंगे, और वो सांप और बिच्छू होंगे जिनके तसव्वुर से रोंगटे खड़े हो जाएं। दोस्तों और भाइयों, कुछ का तज़किरा मैंने कर दिया है और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि अगर आप इन किताबों का मुराजा करें जो अहादीस की किताबें हैं सही बुखारी और मुस्लिम के अंदर, तो यकीनन वो तफसीलात आपको मिलेंगी। एक साहब पूछते हैं कि कैफ यहदुर अल-मुनकर वन-नकीर फी वक्तिन वाहिद कुल कब्रिन फलम्मा यमूतु अल्फ आलाफ इंसान फी नहायल आलम अहिया मुमकिन। सवाल इनका ये है, अरबी में इन्होंने ताबीर करने की कोशिश किया है, किसी भाई तालिबे इल्म ने ये सवाल किया है कि मुनकर और नकीर दो फरिश्ते हैं, ये सारी कब्रों में कैसे पहुंच सकते हैं जबकि बैक वक्त कभी कभार एक से ज़ायद अमवात होती हैं, बैक वक्त एक से ज़ायद अमवात होती हैं, उन सब तक मुनकर और नकीर का पहुंचना ये मुमकिन कैसे है? अगर इंसान की खोपड़ी से सोचना हो तो यकीनन नामुमकिन है, लेकिन रब की कुदरत से अगर देखना हो तो सारी चीज़ मुमकिन है। कितनी सारी चीज़ें आपने देखी और सुनी किताब व सुन्नत के अंदर, लम्हात के अंदर ज़मीन से आसमान तक पहुंच जाना, ज़मीन से आसमान तक पहुंच जाना। आज दुनिया ने क्या क्या चीज़ें ईजाद कर ली हैं, वो चाँद तक कुछ लोग कहते हैं पहुँच गए, कुछ लोग कहते हैं नहीं पहुँच पाए, बड़ी मुश्किल से चाँद तक पहुँचे, आसमान दुनिया तक अब भी नहीं पहुँच सके।
इतनी सारी इजादात के बावजूद भी इंसान कहाँ सोच सकता है। ज़रा एक सोच और देख ले कुरान की रोशनी में। आयतल कुर्सी हम सबको याद, सारे लोग अल्हम्दुलिल्लाह उसे याद रखते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वसिअ कुर्सियुहु समावाति वल अर्द, अल्लाह की कुर्सी किसको घेरे में लिए हुए है, ज़मीन और आसमान को अपने घेरे में लिए हुए है। अब ज़रा ये भी बता दीजिए कि ज़मीन कितनी तबक है और आसमान कितना तबक है। 7 तबक ज़मीन और 7 तबक आसमान है, तो कितने तबक को उस कुर्सी ने घेरे में लिया, 14 तबक को। एक ऐसी कुर्सी जिसने ज़मीन से लेकर के आसमान तक का कोई फासला ऐसा नहीं जो उसके घेरे में ना हो, दुनिया वाले किस खोपड़ी में उसको रखेंगे। पहले आसमान के अलावा दूसरे आसमान को अपने जहन में नहीं ला सकते कि दूसरा आसमान है कैसा। दूसरे आसमान को देखने की बात तो बहुत दूर की है, उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। तो 7 आसमान का तसव्वुर और 7 जमीन का तसव्वुर इस खोपड़ी के अंदर नहीं आ सकती, तो कुर्सी के अंदर कैसे आ सकेगी। कुर्सी इंसान ने बनाया, बहुत कुर्सियाँ बनाई और बड़ी कुर्सियों के लिए लड़ाइयाँ हुई, लेकिन इतनी बड़ी कुर्सी आज तक नहीं बन सकी जो पूरे रुए ज़मीन को अपने घेरे में ले ले। दुनिया वालों ने अगर बनाया हो तो बना करके दिखा दें, लेकिन अल्लाह ने बनाया, अल्लाह के हवाले है ना, अल्लाह की कुदरत का मसला है, अल्लाह ने बना दिया। और ये कुर्सी ये तो मामूली चीज़ है, जिसने 7 आसमान और ज़मीन को अपने घेरे में लिया हुआ है, ये मामूली है किस चीज़ के सामने, बोलिए, अर्श के सामने। अर्श के सामने इसकी हैसियत कैसी है, जैसे कि हाथ के अंदर पहना हुआ एक कड़ा हो, हाथ के अंदर पहना हुआ एक कड़ा हो, उस कड़े को आप एक बड़े से मैदान के अंदर ले जा कर के रख दें, उस कड़े की क्या निस्बत है उस बड़े से मैदान से, वही निस्बत इस कुर्सी की है उस अर्श के सामने। अब उस अर्श का भी तसव्वुर करके देख ले, इंसान है नहीं कर सकता, अल्लाह ने बनाया ही नहीं इस जहन को इस लायक बनाया ही नहीं कि इन सारी चीज़ों का तसव्वुर करे। ये सिर्फ ईमान ही ये रास्ते और ये मसाफतें तय कर सकता है, सिर्फ ईमान तय कर सकता है, इन सारी चीज़ों को अपने जहन में डाल सकता है। ईमान के अलावा बकिया कोई चीज़ इस दुनिया के अंदर नहीं है। जिसने भी कोशिशें किया है इसको जानने की और समझने की, वो भटक करके ही इस दुनिया से गए हैं, तबाह हो करके इस दुनिया से गए हैं। रब की कुदरत का ये मंज़र है, सारे जगहों पर ये मुनकर और नकीर पहुँच सकते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें वो कुव्वत दे रखी है जिस कुव्वत का अंदाज़ा हमें और आपको नहीं है। जैसा कि सबसे सवाल किया जाएगा, मन नबियों का तेरा नबी कौन है, लेकिन क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया जाएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से क्या ये सवाल किया जाएगा कि आपका नबी कौन है, आप बताइए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया जाएगा कि आपका नबी कौन है, नहीं, ला हासिल है ये सवाल, ला हासिल है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन लोगों का जिनके बारे में ये पता नहीं है कि वो जन्नती हैं या दोज़खी, फैसला करना है, रिज़ल्ट जिनका ओपन नहीं है, उन लोगों के लिए इम्तिहान और आजमाइश के लिए चंद सवालात होंगे। उन सवालात में से एक सवाल नबी के बारे में पूछा जाएगा और अंबिया के हवाले से, ख़ास तौर से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कि आपका नबी कौन है, क्या ये सवाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा जाएगा, नहीं। ये सवाल तहसील हासिल है, क्योंकि वो खुद ही नबी हैं, वो खुद ही नबी हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ही उन्हें अपना नबी बना करके भेजा हुआ है। हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा आप ये कह सकते हैं कि अगर अंबिया से कोई सवाल हो तो ये सवाल हो आपका रब कौन है और आपका दीन क्या है, लेकिन वो सारी चीज़ें ही वो दे करके भेजे गए, वही दे करके भेजे गए और वही अमीन ठहराए गए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनका तज़किया किया, सारे जितने भी मराहिल थे सब उन्होंने दुनिया के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह तय की हुई है।
دنیا سے جانے کے بعد اللہ رب العالمین نے ان کے لیے جنت کا دروازہ کھولا ہوا ہے.